शुक्रिया दोस्तों। शुरुआत करता हूँ एक शेर से कि जिन अल्फाजों से तेरी अदाओं को बयां कर सकूं, जिन अल्फाजों से तेरी अदाओं को बयां कर सकूं, अभी मेरे पास वो अल्फाज नहीं है। तेरी खूबसूरती पर अपनी कलम से कुछ लिख सकूं, तेरी खूबसूरती पर अपनी कलम से कुछ लिख सकूं, अभी मेरी शायरी में वो बात नहीं है। अब दोस्तों लिखता हूँ कि मैं शायरी लिखता क्यों हूँ। कि जब भी शायरी लिखता हूँ ऐसा लगता है जैसे उनसे मुलाकात हो रही है। जब भी शायरी लिखता हूँ ऐसा लगता है जैसे उनसे मुलाकात हो रही है। उन लिखे अल्फाजों को जब अपनी ज़ुबां से बयां करता हूँ, उन लिखे अल्फाजों को जब अपनी ज़ुबां से बयां करता हूँ, ऐसा लगता है जैसे हूबहू उनसे ही बात हो रही है। दोस्तों डीप लाइन है थोड़ा कि ताज को बड़ा गुरूर है अपनी खूबसूरती पर, ताज को बड़ा गुरूर है अपनी खूबसूरती पर, लगता है उसने मेरे महबूब का दीदार नहीं किया। दोस्तों उनके लिए ही लिखता हूँ कि ये मंजर मैं रफ्ता रफ्ता देखूं, ये मंजर मैं रफ्ता रफ्ता देखूं, एक ख्वाहिश है मेरी उसे आईने में संवरता देखूं। देखकर आईना जब खुद को संवारें वो, देखकर आईना जब खुद को संवारें वो, उस वक्त उनके चेहरे पर अपनी नज़रों को बिखरता देखूं। दोस्तों अब बात सजने संवरने पे आई है तो उनका संवरना भी लिखते हैं और अपना भी। कि ये इमेजिनेशन लिखा है मैंने, एक कल्पना लिखी है कि मतलब शादी में कौन ज़्यादा सुंदर लगता है। तो उस पे है कि बेशक लहंगा जचता है तुम पर, बेशक लहंगा जचता है तुम पर, तो शेरवानी में कम हम भी नहीं लगते। और माना तेरी आँखों के आशिक बहुत हैं, माना तेरी आँखों के आशिक बहुत हैं, मगर लोग नज़रों पे हमारी भी कम नहीं मरते। बेशक लहंगा जचता है तुम पर, तो शेरवानी में कम हम भी नहीं लगते। माना कि तेरे माथे की उस बिंदिया में चमक बहुत है, माना कि तेरे माथे की उस बिंदिया में चमक बहुत है, मगर इस सहरे में किसी सूरज से कम हम भी नहीं लगते। बेशक लहंगा जचता है तुम पर, तो शेरवानी में कम हम भी नहीं लगते। और ये फेवरेट लाइन है मेरी इस नज़्म की कि माना कि इस गोरे रंग में तुम राधिका से कम नहीं दिखती, कि माना कि इस गोरे रंग में तुम राधिका से कम नहीं दिखती, मगर इस सांवले वरण में कान्हा से कम हम भी नहीं लगते। बेशक लहंगा जचता है तुम पर, तो शेरवानी में कम हम भी नहीं लगते। इस मंडप में बैठी तुम माँ पार्वती सी दिख रही हो, इस मंडप में बैठी तुम माँ पार्वती सी दिख रही हो, तेरी मांग में सिंदूर भरते भोले बाबा से कम हम भी नहीं लगते। बेशक लहंगा जचता है तुम पर, तो शेरवानी में कम हम भी नहीं लगते। लास्ट लाइन है दोस्त इस नज़्म की कि पहन कर ये लाल जोड़ा बैठी डोली में तुम मस्तानी सी दिख रही हो, पहन कर ये लाल जोड़ा बैठी डोली में तुम मस्तानी सी दिख रही हो, तो उस सफ़ेद घोड़े पर बैठे बाजीराव से कम हम भी नहीं लगते। बेशक लहंगा जचता है तुम पर, तो शेरवानी में कम हम भी नहीं लगते। दोस्तों लिखता हूँ कि चलो आज उसके बारे में कुछ और बताऊँ यारों, चलो आज उसके बारे में कुछ और बताऊँ यारों, जब वो पहली दफ़ा मेरी बाहों में थी वो दौर बताऊँ यारों। उस दौर में हम दो नहीं एक हुआ करते थे, उस दौर में हम दो नहीं एक हुआ करते थे, एक दूजे के जिस्म को नहीं रूह को छुआ करते थे। कि बेमतलब ही एक दूजे की तारीफ़ें किया करते थे, बेमतलब ही एक दूजे की तारीफ़ें किया करते थे, हम अपनी उस जान की तुलना चांद से किया करते थे। कि किस तरह उनके हाथों को अपने हाथों में लिया करते थे, किस तरह उनके हाथों को अपने हाथों में लिया करते थे। एक वो भी दौर था जब हम हर जश्न का जाम उनके होठों से पिया करते थे। उनकी नज़रों से अपनी नज़रें यूं मिलाया करते थे, उनकी नज़रों से अपनी नज़रें यूं मिलाया करते थे, जैसे उड़ते बादल किसी चलते पथिक पर साया करते थे। कि
आज वो दौर है कि हम बस उस दौर को याद करते हैं। आज वो दौर है कि हम बस उस दौर को याद करते हैं कि बेपनाह बेशुमार बेइंतहा मोहब्बत है तुमसे, कि बेपनाह बेशुमार बेइंतहा मोहब्बत है तुमसे। आज हम फिर इस भरी महफिल में स्वीकार करते हैं। ये लास्ट 2 लाइनें हैं कि शेर एक है, मेरे दिल में उमड़ती बातों का ये समंदर बाहर कब आएगा। मेरे दिल में उमड़ती बातों का ये समंदर बाहर कब आएगा। यारों उनसे वो गुफ्तगू का मंजर कब आएगा। एक और नज़्म लिखी है दोस्तों, इमेजिनेशन है ये भी, कि आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको। आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको, अपनी ही जुबानी सुनाऊंगा सबको। एक एक बात बताऊंगा सबको, शुरू से आखिरी तक सब कुछ समझाऊंगा सबको। किसी शादी में मिले थे हम, एक दूजे को देखकर थोड़ा सा हंसे थे हम। वो हंसना आज तक याद है उसका, वो जाते जाते पलटना आज तक याद है उसका। कि बात की शुरुआत भी उसने ही की थी और प्यार की शुरुआत भी उसने ही की थी। ये सच्चाई भी बताऊंगा सबको, आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको। वो जब शाम को छत पे आया करती थी, वो जब शाम को छत पे आया करती थी, देखकर मुझे शर्माया करती थी। वो जब जुल्फ़े संवारा करती थी, चुपके मुझको निहारा करती थी। वो जो फ्लाइंग किस वाला इशारा करती थी, ये बात नहीं छुपाऊंगा अब तो, आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको। आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको। तो दोस्तों आप कुछ प्यार भरी बातें। तू रांझा है मेरा मैं हीर हूँ तेरी कहा करती थी। तू रांझा है मेरा मैं हीर हूँ तेरी कहा करती थी। हर पल मेरे ख्यालों में रहा करती थी। मेरे एक बार रूठने पर 100 बार मनाया करती थी। खुद ना समझ थी वो पगली, मुझे दुनिया के तौर तरीके समझाया करती थी। आज उसकी वो समझदारी भी बताऊंगा सबको। कि रोते रोते सारे गम सह रही होगी, रोते रोते सारे गम सह रही होगी। न जाने वो कैसे मेरे बिन रह रही होगी। और मैं तो अपना हाले दिल शायरी में बयां कर देता हूँ, और मैं तो अपना हाले दिल शायरी में बयां कर देता हूँ। न जाने वो ये सब किससे कह रही होगी, न जाने वो ये सब किससे कह रही होगी। जो इतनी परवाह करती थी मेरी, जो इतनी परवाह करती थी मेरी, आज वो मुझसे दूर हो गई है। नहीं बेवफा नहीं है वो, अपने पापा की एक कसम से मजबूर हो गई है। आज उस शुक्रिया दोस्तों, अपने पापा की एक कसम से मजबूर हो गई है कि आज उस बेटी की वो अच्छाई भी बताऊंगा सबको। आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको। आज अपनी कहानी सुनाऊंगा सबको। शुक्रिया दोस्तों।